गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल एंड मेरा नाम है आर्ना वर्मा। आज की वीडियो में मेरे घर में एक न्यू बजीज़ आई हैं, तो उसको आज मैं दिखाऊंगी आज आपको। तो चलिए हम लोग देखते हैं। फ्रेंड्स, ये है मेरी बजीज़। इसको मैं ओपन करके आपको दिखाती हूँ। आओ हम देखिए, मैंने इसे टेम करा है और ये आज ही नहीं आई हैं। ये इनको 2-3 दिन हो गए हैं और मुझे टाइम भी नहीं मिला वीडियो बनाने का, तो इसलिए मैं सॉरी बना नहीं पाई। वरना तो मेरे जो भी एनिमल आता है उसकी मैं बनाती हूँ। तो ये मुझसे बिल्कुल भी नहीं डरती। देखिए खुद ही पिंजरे में जा रही है अपने। और ये है येलो, और ये दोनों मेल फीमेल है। तो इसका नाम भी है, ये जो है ये वाली येलो वाली फीमेल है, इसका नाम ट्वीटी है। येलो वाली का नाम ट्वीटी है और ब्लू वाला जो है वो मेल है, उसका नाम है ट्वीटी टूटू। इसका नाम है टूटू। ट्वीटी ये ट्वीटी है, येलो वाली ट्वीटी है और ये ब्लू वाला टूटू है। टूटू ट्वीटी। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी बजीज़? एंड लाइक करिएगा, शेयर करिएगा एंड सब्सक्राइब करिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।